इस बेहतरीन से डिश वॉश को आप लोग भी घर पे रेडी कर सकते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप लोगों ने एक दफ़ा इस रेसिपी के साथ इसको ट्राई किया तो आपका भी बहुत ही बेहतरीन डिश वॉश घर पे बन के रेडी होगा। इधर इसकी मैंने फुल वीडियो अपलोड नहीं की, मैंने इसके शॉर्ट क्लिप लिए चंद कि आप लोग देख सकें कि हमारा डिश वॉश कितना बेहतरीन बन के रेडी हुआ है। इसको सिर्फ थिक करने का तरीका बताऊंगी, इसमें थोड़ा सा कलर ऐड करेंगे, बाकी आप इसकी फुल वीडियो मेरे चैनल पे वॉच कर सकते हैं। मैंने इससे पहले 2 दफ़ा डिश वॉश बना के रेडी किया, वो भी बहुत ही बेहतरीन बन के रेडी हुआ था। इसी मेथड से मैंने उस डिश वॉश को भी रेडी किया था। इधर देखिए इसका लिक्विड जो है वो बिल्कुल रेडी हो चुका था। अब इसको थिक करने लगी थी तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी वीडियो को शेयर कर दूँ। इसको थिक करने के लिए मैंने सॉल्ट का यूज़ किया, वही सॉल्ट है जो नॉर्मल हम खानों में यूज़ करते हैं। 2 kg के करीब इधर मैंने डिश वॉश जो है वो बना के रेडी किया है। अब इसमें हमने तकरीबन 1 टेबलस्पून के करीब जो है वो सॉल्ट का यूज़ किया। सॉल्ट ऐड करते जाएंगे तो ये लिक्विड हमारा बहुत ही बेहतरीन सा थिक बन के रेडी हो जाएगा। अभी इसमें मैंने कोई कलर वगैरह यूज़ नहीं किया। 1 पिंच के करीब हम फूड कलर लेंगे। आप लोग रेड, ब्लू, ग्रीन, ऑरेंज जो भी कलर यूज़ करना चाहें कर सकते हैं। मैंने इधर येलो फूड कलर यूज़ किया था। इसको लेमन का एसेंस मैंने इसमें डाला था, उसकी खुशबू आ रही थी इसमें से। बहुत ही बेहतरीन हमारा ये कम खर्च में डिश वॉश बन के रेडी होता है। ये बहुत ही ट्रांसपेरेंट बन के रेडी हुआ है, बहुत ही थिक है। इसका एक ड्रॉप आप लोग यूज़ करेंगे तो आपके बर्तन नीट और क्लीन हो जाएंगे। इस डिश वॉश को बनाने के लिए मैंने क्या क्या चीज़ें यूज़ की है। सबसे पहले हमने लिया था शैम्पू बेस, सल्फोनिक एसिड लिया था, कास्टिक सोडा लिया था, सिट्रिक एसिड लिया था, सॉल्ट है, फूड कलर है, यही सारी टोटली चीज़ें हैं। फ्रेगनेंस आप लोग जो भी लेमन की, ऑरेंज की इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने इधर लेमन की इसमें फ्रेगनेंस ऐड की है। बहुत ही ट्रांसपेरेंट बन के रेडी हुआ है। आप लोग इसकी लुक से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना बेहतरीन ये डिश वॉश बन के रेडी हुआ है। फुल वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, आप लोग नूरीन जट ऑफिशियल सर्च करें तो मेरी डिश वॉश की वीडियो आपके सामने आ जाएगी। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।